मैं हूं संघमित्रा और आपका स्वागत है संघमित्रा किचन में। दोस्तों, आज मैं बनाने जा रही हूँ ब्रेड पिज़्ज़ा पफ। ये एक बहुत ही आसान और टेस्टी रेसिपी है। इसे आप ब्रेकफास्ट या स्नैक्स कभी भी खा सकते हैं। इसे आप घर पर हेल्दी तरीके से बनाकर खाइए और बाजार जाना भूल जाइए। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिए ताकि आपको पूरी जानकारी सही तरीके से मिल सके। ब्रेड पिज़्ज़ा पफ बनाने के लिए हमें चाहिए 4 ब्रेड स्लाइसेस, एक बड़ा आलू बॉईल करके मैश करके ले लिया है और 2 चीज़ के स्लाइसेस, एक लहसुन कटा हुआ, एक प्याज कटा हुआ, एक टमाटो कटा हुआ, एक कैप्सिकम कटा हुआ और 3 हरी मिर्ची। स्टफिंग बनाने के लिए मैंने एक कढ़ाई बिठा लिया है गैस ऑन करके। अभी उसमें 2 टीस्पून जो है ऑयल डाल देंगे। कटा हुआ जो लहसुन है उसमें डाल देंगे अभी और उसको थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। लहसुन जो है हल्का ब्राउनिश कलर आ गया है। अभी इसमें हरी मिर्ची डाल देंगे, प्याज डाल देंगे और उसको थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। थोड़ा फ्राई होने के बाद अभी इसमें टमाटो जो कट करके रखे थे उसको डाल देंगे, कैप्सिकम डाल देंगे और ये सारे चीज़ों को अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। यहाँ पे आप कोई भी वेजिटेबल डाल सकते हैं। अभी ये सारे वेजिटेबल्स को अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे और इसमें अभी जो भी मसाले हैं वो सारे डाल देंगे। नमक डाल देंगे, गरम मसाला डाल देंगे, चाट मसाला डाल देंगे और इसमें रेड मिर्ची पाउडर नहीं डाल रहे, काली मिर्च का जो पाउडर है वो डाल देंगे और सबको अच्छी तरह से मिक्स करके फ्राई कर लेंगे। अभी आप देख सकते हैं वेजिटेबल्स जो है वो फ्राई हो गए हैं अच्छी तरीके से। अभी इसमें मैश किया हुआ आलू डाल देंगे और आलू को अच्छी तरीके से वेजिटेबल्स में मिक्स कर करके इसे भी फ्राई कर लेंगे। ये स्टफिंग जो है ये तैयार है, लेकिन इससे थोड़ा और टेस्टी बनाने के लिए मैं इसमें टमाटो सॉस डाल रही हूँ। टमाटो सॉस डालने के बाद इसको अच्छी तरीके से हम मिक्स कर लेंगे। ये देखिए स्टफिंग हमारा जो है वो रेडी है। अब इसको 5 मिनट के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। उसके बाद नेक्स्ट प्रोसेस हम करेंगे। अभी ये जो ब्रेड स्लाइसेस रखा हुआ है उसमें से एक ब्रेड स्लाइस को ले लेंगे। घर में जो बेलन रहता है वो बेलन को ले लेंगे, ब्रेड स्लाइसेस के ऊपर उसे अच्छी तरीके से चला लेंगे। उसे एकदम फ्लैट बनाना है, इसीलिए उसके ऊपर ऐसा चला लेंगे। आगे और पीछे दोनों तरफ हम चला लेंगे। आप देखिए फ्लैट हो गया है ये। अभी इसके जो साइड्स है उसको कट कर लेंगे। चारों तरफ हमें कट कर लेना है। अभी देखिए ऐसे हमें सारे पीसेस कर लेने हैं। उसके बाद इसका नेक्स्ट प्रोसेस हम करेंगे। ब्रेड स्लाइसेस में से एक ब्रेड स्लाइस ले लेंगे, थोड़ा सा पानी लेके चारों तरफ लगा लेंगे, अच्छी तरीके से लगा लेंगे। इसके बाद
जो स्टफिंग बना के रखे थे उसमें से 1 स्पून ले लेंगे, ब्रेड के अंदर रख लेंगे ऐसा। अभी दूसरा ब्रेड ले लेंगे, उसके ऊपर भी पानी लगा लेंगे चारों तरफ। पानी लगाने के बाद अभी उसको इसके ऊपर ऐसे रख लेंगे। अभी एक चीज़ स्लाइस लेके इसके ऊपर ऐसे लगा लेंगे। इसके ऊपर थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डाल देंगे। चिली फ्लेक्स आपको ज़्यादा पसंद है तो थोड़ा ज़्यादा डाल सकते हैं। अभी इसके ऊपर मैं थोड़ा सा कसूरी मेथी डालूंगी। कसूरी मेथी एकदम ऑप्शनल है, आपको पसंद है तो डालिए, नहीं तो ऐसे ही रहने दीजिए। अभी उसके ऊपर थोड़ा सा टेस्ट के लिए ब्लैक सॉल्ट डाल दे रही हूँ मैं। अभी इसको पैन में हम रख लेंगे, दोनों को रख लेंगे और थोड़ा सा बेक करेंगे, वो भी लो फ्लेम में। और इसको अभी हम ढक लेंगे 6 से 7 मिनट के लिए। अभी 7 मिनट हो गया है, इसको चेक कर लेंगे। बन चुका है, अभी इसको प्लेट में निकाल लेंगे। ये खाने के लिए रेडी है। अभी मैं इसको कट करके आपको दिखा देती हूँ। आप देखिए इसके अंदर का स्टफिंग कितना यमी है, देखने में भी सुंदर है। इसे देखते ही मुंह में पानी आ रहा है। एकदम सॉफ्ट बना है ये। तो ये हो गया तैयार हमारा ब्रेड पिज़्ज़ा पफ। दोस्तों आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो मेरे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और लाइक करें। और अगर आपने अभी तक संघमित्रा किचन को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको फ्यूचर नोटिफिकेशन पहले मिल सके। जल्द मुलाकात होगी एक नई रेसिपी के साथ।